तो दोस्तों आपको मैं ये बता दूं, क्रैक सील को करने के लिए सबसे पहले जो दरार आ रही है उसको ढंग से खुरच लेना है और उसके बाद हमें उसको वो ब्रश से साफ करके और उसके बाद हमें क्रैक सील करना है। और क्रैक सील को इस तरीके से लगाना है कि ताकि वो पूरा अंदर तक, दरार के पूरे अंदर तक चली जाए। और इसको करने के बाद हमें कुछ देर तक इसे ऐसे ही रखना है और फिर उसके बाद ये जब इसमें हवा लग जाएगी, लगभग 3-4 घंटे के बाद हमें हल्का सा दूसरा कोट इसका अप्लाई करना है। तब जाके हमारी क्रैक सील पूरी ढंग से सूख जाएगी। तो फिर हम इसके ऊपर पुट्टी से रिपेयर करके अपना जो हमारी कोटिंग होनी है वो हम कर सकते हैं। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें।